आपको बताएं कि धमकी आमेज मरासले पर व्हाइट हाउस का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। तर्जमान व्हाइट हाउस ने दावा किया है कि वजीर आजम इमरान खान के इल्जामात में हकीकत नहीं है। आपको बताते चले कि धमकी आमेज मरासले पर व्हाइट हाउस का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया है। तर्जमान व्हाइट हाउस ने दावा किया है कि वजीर आजम इमरान खान के इल्जामात में हकीकत नहीं। The Prime Minister of Pakistan accused the U.S. of working with the opposition to remove him from power. You just said that today. What's the White House reaction to that? There is absolutely no truth to that allegation. तर्जमान व्हाइट हाउस का बयान आपने सुना। धमकी आमेज मरासले पर व्हाइट हाउस ने ये रद्द-ए-अमल दिया है, जिसमें तर्जमान व्हाइट हाउस ने दावा किया है कि वजीर आजम इमरान खान के इल्जामात में कोई हकीकत नहीं। एक बार फिर आपको सुनवाते हैं तर्जमान व्हाइट हाउस ने क्या कहा। The Prime Minister of Pakistan accused the U.S. of working with the opposition to remove him from power. You just said that today. What's the White House reaction to that? There is absolutely no truth to that allegation. इसी पर बात करने के लिए वाशिंगटन से हमें ज्वाइन किया है जियो न्यूज़ के नुमाइंदे वाजिद अली सैयद। वाजिद, बताइएगा तर्जमान व्हाइट हाउस ने इसके अलावा भी कोई कमेंट किया है इस पर? देखिए, अमेरिका की तरफ से गुज़िश्ता रोज भी इस बात पर रद्द-ए-अमल दिया गया था कि पाकिस्तान की तरफ से अगर ये कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म के खिलाफ कोई तहरीक अहमियत बात चल रही है और इस हवाले से इसमें कोई धमकी वाला खत या कोई मरासला भेजा गया है और उसमें अमेरिका का भी किरदार है, तो इस हवाले से इस बात में कोई हकीकत नहीं है। इसी एक लाइन के अलावा कल आज व्हाइट हाउस ने इसके ऊपर कुछ ज़्यादा बात नहीं की और यहाँ पे बात ख़त्म कर दी, लेकिन व्हाइट हाउस के साथ साथ आज जब वज़ीर आज़म की तरफ से तकरीर की गई और उसमें अमेरिका का नाम भी लिया गया, तो फिर स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से एक दफ़ा फिर इस बात को दोहराया गया कि ये जो बातें की जा रही हैं, इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, इसमें एक तो ये कि कोई सदाकत नहीं है। दूसरा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जो भी इस वक्त सियासी डेवलपमेंट हो रही है उसको मॉनिटर भी ना सिर्फ ये कि अमेरिका कर रहा है, बल्कि वो सपोर्ट करता है जो पाकिस्तान का जो आइन है और जो रूल ऑफ लॉ है उसको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करता है। जी, तो वाजिद अली सैयद, ये बताइएगा कि आप नेट प्राइस की ब्रीफिंग में भी थे, उसमें क्या बातचीत हुई? जी, स्टेट डिपार्टमेंट की जो कल जो रिएक्शन आया था उससे ज्यादा आगे बात कर नहीं रहे हैं। अभी तक सिर्फ 3 लाइनों तक इन्होंने अपना रद्द-ए-अमल को अमेरिका ने रखा हुआ है, जिसमें सिर्फ ये बार बार कहा जा रहा है कि जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं उनमें कोई हकीकत नहीं है और कोई ऐसा खत या अमेरिका का कोई ऐसा जो किरदार कहा जा रहा है कि उसमें है इमरान खान की हुकूमत को गिराने में या हटाने में, उसमें एक तो अमेरिका के किरदार के हवाले से कि वो मुलविस नहीं है, तो जो इल्जामात हैं उनमें कोई हकीकत नहीं है। दूसरा, वो बार बार ये कह रहे हैं कि जो डेवलपमेंट हो रही है उसको हम मॉनिटर जरूर कर रहे हैं, लेकिन इस हवाले से जो आइन है पाकिस्तान का उसको सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा वो किस कोई और भी जो मामलात हैं उनको इस तरह नहीं देख रहे हैं। यही कल भी स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से रिएक्शन आया था, तो आज कल जब उनके साथ ईमेल के ऊपर गुफ्तगू हो रही थी, लेकिन आज जब पब्लिकली ब्रीफिंग के दौरान से पूछा गया तो उन्होंने वही चीज को दोहराया है, रिपीट किया है कि पाकिस्तान के आइन को सपोर्ट करते हैं और ये कि जो पोलिटिकल सिचुएशन है उसको मॉनिटर किया जा रहा है, लेकिन जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं उसमें कोई हकीकत नहीं है। जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं उसमें कोई हकीकत नहीं। वाजिद अली सैयद, बहुत शुक्रिया इस हवाले से आगाह करने के लिए। अपने नाज़रीन को बताते चले कि इससे पहले आपने तर्जमान व्हाइट हाउस का दावा सुना, उनके बयान सुने, अब आपको बताते चलें कि नेट प्राइस का अपनी प्रेस ब्रीफिंग में क्या कहना था, वो दिखाते हैं। The Prime Minister of Pakistan, Imran Khan, said in his speech that there was a threat letter that purportedly shows evidence of a foreign conspiracy to oust his government. In what appeared a slip of tongue, he named the U.S. as the country behind the threat. So what is your reaction? Do you have any comment on this? Well, we are closely following developments in Pakistan, and we respect, we support Pakistan's constitutional process and the rule of law, but when it comes to those allegations, there is no truth to them. अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से भी बयानात का सिलसिला जारी है। सवालात की बौछार की जा रही है और तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा की जानिब से भी ये बयान सामने आया है, जो कि अभी आपने मुलाहिजा किया। एक बार फिर आपको सुनवाते हैं। The Prime Minister of Pakistan, Imran Khan, said in his speech that there was a threat letter that purportedly shows evidence of a foreign conspiracy to oust his government. In what appeared a slip of tongue, he named the U.S. as the country behind the threat. So what is your reaction? Do you have any comment on this? Well, we are closely following developments in Pakistan, and we respect, we support Pakistan's constitutional process and the rule of law, but when it comes to those allegations, there is no truth to them.